चलो देखते हैं ट्रेन किस गाड़ी को पार करके जाता है। मुझे लगता है यही गाड़ी पार करके जाएगी, लेकिन उसे देखने बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख। और सच में पार कर दिया।